Hello, hello. Hi, my name is Dr. Agni Kumar Bose and I'm a dermatologist. And today we'll be speaking about something jo almost sabhi ko hota hai and it is so common that we take it for granted. But jab hota hai, we do our level best to hide them, and that is dark circles. Now, there are 101 causes for dark circles. Actually, itne nahi hote, maine thoda zyada exaggerate kar diya. But having said that, बहुत से causes होते हैं इसके. It's not just one thing. It's your sleep, your genetics, your nutrition. मैं सब हम लोग discuss करेंगे. And at the same time, we'll also talk about how to treat them. So, आज हम लोग एकदम systematically order में बात करेंगे. So, by the end of this, you'll know A, B, C, D, that these are the causes. And D, E, F, G, these are the treatments. So, you'll be an expert on dark circles. Not on them. I mean, whatever. In treating them. जो भी है, छोड़ो. Okay. So, what are the causes for dark circles? Number one, lack of sleep. Now, this is the most common, the most prevalent cause. हम लोग सो नहीं रहे हैं कोई भी. But it's not like हम दिन में बड़ा कुछ तीर मार रहे हैं, you know. Lack of sleep, one of the first things, the first signs of it will show on your eyes. ठीक है? The skin around the eyes is very thin, it's very fragile, it's very delicate. So whenever there's any form of eye strain, there's any form of sleep deprivation, yahan pe dik jayega. And dark circles is one of the telltale signs ki boss, aap dhang se so nahi rahe ho, right? And I think that's one of the reasons how my parents probably found out in my teenage years that main raat ko bahut TV dekh raha hoon, main time pe so nahi raha. Anyway, cause number two, nutrition. So there are certain vitamin deficiencies which can also lead to dark circles. The most important being vitamin B12. ठीक है? Vitamin B12 is primarily an animal vitamin, which means it's mostly present in non-veg food. Veg foods में कैसे मिलता है? We get it from fermented foods. ठीक है? Something like a dahi, something like a cheese, something like a dosa, dhokla. Basically, when bacteria ferment things, so vegetarian लोगों को B12 मिल जाता है. But having said that, B12 deficiency is something जो vegetarians में ज़्यादा common होती है. So it's highly possible that dark circles आपको vegetarians में ज़्यादा मिलेंगे. Okay? So you correct your B12 deficiency, you correct your overall nutrient deficiency and your dark circles become fine. Now, how do you know that आप सब कुछ correct कर रहे हो? So what do? You eat the rainbow. इसका क्या मतलब होता है? You eat foods of as many different colors as you can. Red, blue, green, yellow. Red में आपका tomato, carrots, all that. You know, blue में आपका jamun, green में आपका capsicum, spinach. So you get the point, you get what I'm saying. When you eat foods of as many different colors as you can, you end up getting all your multivitamins, all your micronutrients, all your trace elements. So cause number two, poor nutrition, low B12, you eat the rainbow. Third, the third most common cause is refractive error. मतलब कि आपको चश्मे हैं या आपको पता नहीं है. और अगर आप उन लोगों में से हो, आपको पता है, बट आप पहनते नहीं हो. आई डोंट नो व्हाई यार, चश्मे तो बहुत वैसे मेरे का. ओके, आई एम वेयरिंग लेंसेज राइट नाउ. अच्छा, व्हाट हैपेंस इज व्हेन वी डोंट वेयर ग्लासेस इज हमारी आईज पे बहुत स्ट्रेस पड़ता है. एंड बिकॉज ऑफ दैट द मसल्स अराउंड द आईज गेट वेरी फटीग्ड. एंड उसके वजह से डार्क सर्कल्स होना बहुत कॉमन हो जाता है. एंड नंबर टू, बिकॉज हमें अच्छा दिख नहीं रहा, वी आर नॉट गेटिंग द क्लियर विजन दैट वी डिजायर, यू नो, वी कीप ऑन रबिंग अ राइज टू मे बी एबल टू सी प्रॉपरली, एंड दैट फ्रिक्शन अगेन कॉजेज डार्क सर्कल्स. सो प्लीज़ वेयर योर ग्लासेज. इट्स कूल लगता है यार, आजकल फैशन में भी है. पॉइंट नंबर फोर, द कॉज नंबर फोर, अंडर आई मेकअप. और इसमें क्या क्या आता है? इसमें अपना आई लाइनर, आई शेडो, काजल, मस्कारा, एंड अगर कुछ है तो मुझे मालूम नहीं, मुझे इतना ही मालूम है. So, what do all these things do? They can cause allergies and iske wajah se there will be pigmentation. Second, jo log hai, almost sabhi log, raat ko makeup nikalna bhool jate hain. I know you're one of them. So, what happens is, itna raat bhar jab aap makeup ke contact mein rehte ho, that causes inflammation and again, that causes allergies, okay? So, fix that and dark circles won't really be an issue. Next, atopic dermatitis. What is atopic dermatitis? So it's a very fancy word. I was just being very cool. So atopic dermatitis is basically eczema. ठीक है? Eczema तो सबने सुना ही होता है. So what these people have? They have an increased tendency or increased sensitivity to get allergies. इनको बहुत छोटी छोटी चीज़ों से, बहुत common चीज़ों से allergies हो सकती हैं. And at the same time, people with atopic dermatitis or atopic eczema, इनकी skin थोड़ी dry रहती है. So these are brilliant, beautiful conditions for pigmentation to happen. So you must have seen people with pigmentation around the lips, you know, यहाँ पे usually लोगों का होता है. People को ऐसे हाथ पे marks आ जाते हैं. These are the same people जिनको dark circles का भी problem होता है. So that is one of the causes. Next, one of the most important factors actually is genetics, your family history.
अगर आपके पेरेंट्स को, आपके ग्रैंड पेरेंट्स को डार्क सर्कल्स थे एट एन अर्ली एज, देर इज़ अ वेरी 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 हाई चांस कि आपको भी होंगे. यू नो, एक्चुअली कंसिडर योर सेल्फ लकी इफ डिस्पाइट योर फैमिली हिस्ट्री आपको डार्क सर्कल्स नहीं होते. ये मैं लिख के दे रहा हूँ. देर आर वेरी फ्यू थिंग्स जो डॉक्टर्स इतना 100% गारंटी से कहते हैं कि यू नो वी ऑलवेज प्ले सेफ. वी से कि हाँ शायद पता नहीं, हो सकता है, नहीं हो सकता. बट जीनेटिक्स इज समथिंग विच आई एम टेलिंग यू दैट इफ योर पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स हैव इट, एक्चुअली कंसिडर योर सेल्फ लकी अगर आपको नहीं हुआ. एंड लास्टली इंडियन स्किन, वेल ब्राउन स्किन. ओके, सो ब्राउन पीपल हैव मोर मेलेनिन, दैट मीन्स वी हैव मोर पिगमेंट. दैट्स वाई एज कम्पेयर टू समवन हु इज व्हाइट, समवन हु इज कॉकेशियन, हमें डार्क सर्कल ज्यादा दिखेंगे. चीटिंग, चीटिंग. बिकॉज फॉर ईच एंड एवरी थिंग अ बॉडी विल प्रोड्यूस मोर पिगमेंट, और हमारा पे स्लाइटेस्ट पिगमेंट डार्क सर्कल्स दिखा देगा. ठीक है, सो दैट्स इट. दीज वर ऑल द कॉजेज फॉर डार्क सर्कल्स. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना. नाउ लेट्स टॉक अबाउट हाउ टू फिक्स देम. नाउ कीप इन माइंड द डार्क सर्कल्स आर नॉट अ मेडिकल प्रॉब्लम पर से. वो आपको कभी कुछ तकलीफ नहीं देंगे, राइट? इट्स अ कॉस्मेटिक प्रॉब्लम. बट इफ यू डोंट लाइक देम, इफ यू डोंट वांट टू हैव योर डार्क सर्कल्स, बाय ऑल मीन्स वील फिक्स देम, वी आर देयर फॉर यू. सो व्हाट डू वी डू? नंबर वन, यू करेक्ट ऑल द कॉजेज दैट आई हैव टोल्ड यू. सो अगर आपका आयरन और B12 कम है तो अच्छे से खाओ, कम सो रहे हो तो मोबाइल बंद करो, जाके सो जाओ. ओके, यू गेट द पॉइंट, राइट? सो यू फिक्स द अंडरलाइंग कॉज एंड योर डार्क सर्कल्स विल गेट फिक्स्ड. बट इफ डिस्पाइट ऑल दिस आपके डार्क सर्कल्स नहीं जा रहे, कम टू अस. ओके, कम टू अ डोमैट. फॉर योर बेस्ट इंटरेस्ट आई वुड रादर दैट यू नॉट गो टू अ केमिस्ट. ओके, बिकॉज इंडिया में अनफॉर्चुनेटली डॉक्टर से ज़्यादा केमिस्ट पेशेंट देखते हैं. एंड यू नो द मोस्ट कॉमनली सोल्ड क्रीम्स बाय केमिस्ट विदाउट एनी प्रिस्क्रिप्शन, दोज ब्राइटनिंग क्रीम्स एंड स्टेरॉइड क्रीम्स. ओके, सो बेस्ट ऑफ लक व्हेन यू अप्लाई ऑल दोज स्टेरॉइड्स अंडर योर आईज. आई वोंट बी एबल टू सेव यू. ओके, सो प्लीज प्लीज ऑलवेज गो टू अ क्वालिफाइड पर्सन. यू कैन कम टू अ डर्मेटोलॉजिस्ट, वील बी मोर देन हैप्पी टू फिक्स यू. ओके, नाउ वॉट ऑल डू वी हैव? सो नंबर वन, वील गिव यू अंडर आई क्रीम्स विच कंटेन ईदर कोजिक एसिड, ग्लूटाथायोन, विटामिन सी और आरब्यूटिन. ओके, दीज आर सम ऑफ द कॉमन इन्ग्रीडियंट्स दैट वील गिव यू इन एन अंडर आई क्रीम. सेकेंड, वी हैव समथिंग कॉल्ड केमिकल पील्स. ठीक है, सो वील अप्लाई केमिकल्स, वील अप्लाई, आप लोग नहीं करोगे. We'll apply chemicals around the eyes to help reduce the pigmentation. And what all options do we have? So there is glycolic acid, there is niacinamide, there is azelaic acid, there is kojic acid, there is arginine. Bahut fancy names hai, but just hum log karte hain, theek hai? So you should know, because when you go to a doctor for a chemical peel, you should know what to expect, theek hai? Then we have something called collagen. Now with age, hamara eyes ka skin sag hone lag jata hai, theek hai? Pigmentation dikhne lag jata hai. सो विथ एज वॉट वी डू इज, अगर आपका कोलेजन कम होता है, वी हैव टू रिप्लेनिश द कोलेजन. ओके, एंड ये ओरल कोलेजन लेके हम आपका डार्क सर्कल्स फिक्स कर सकते हैं. ओ बाय द वे, देयर समथिंग दैट आई एम थिंकिंग अबाउट राइट नाउ, देयर आर दी स्ट्रेंज आई हैव सीन, यू नो, कि आँख के अराउंड ये आइस बैग्स लगा लो या दोज रोलर्स लगा लो, उसे डार्क सर्कल्स चले जाएंगे. बिल्कुल नहीं. ओके, वॉट इट विल हेल्प इज इट विल हेल्प विथ योर आइज़ का पफिनेस, जो हम सुबह सुबह जब यू नो जल्दी उठते हैं विदाउट गेटिंग गुड स्लीप, आइज़ पफी हो जाती हैं, उसके स्वेलिंग को ज़रूर हेल्प कर सकता है. बट बाय नो मीन्स, नो स्ट्रेच ऑफ इमेजिनेशन विल अप्लाइंग आइस और दैट व्हाटएवर दैट अंडर आई रोल ऑन विल इट एवर हेल्प विथ योर डार्क सर्कल्स. ठीक है, एनीवे दैट्स आउट ऑफ द पिक्चर. सो वी स्पोक अबाउट, आई टोल्ड यू अबाउट केमिकल पील्स, आई टोल्ड यू अबाउट अंडर आई क्रीम्स, आई टोल्ड यू अबाउट कोलेजन. नाउ द लास्ट टू ऑप्शन दैट वी हैव, वन इज अ फिलर एंड वन इज अ लेजर. ठीक है, फिलर में क्या होता है, वी इंजेक्ट अ सब्सटेंस, इज लाइक अ जेली लाइक सब्सटेंस इन द डार्क सर्कल एरिया. उससे क्या होगा, स्किन वहाँ की हम स्ट्रेच कर देते हैं, स्किन एकदम मस्त टाइट हो जाती है, फर्म हो जाती है, द डार्क सर्कल्स वैनिश. एंड लास्टली व्हेन ऑल एल्स फेल्स, लेजर्स. सो वी हैव, वी मतलब कैन अस, किसी और के पास मत जाओ, वील यूज लेजर्स टू हेल्प डिक्रीज द पिगमेंटेशन अराउंड द आईज. एंड दैट्स इट. ओके, सो आई एम गेसिंग नाउ यू आर एन एक्सपर्ट एट फाइंडिंग आउट द कॉज फॉर डार्क सर्कल, identifying what is your reason for dark circle and also treating dark circles. Okay, if you still have any other questions, please feel free to ask them in the comment section and I'll be more than happy to answer them. That's it for today. Stay tuned, I'm going to see you soon. Bye.